एयर कंडीशनर के मेन फिल्टर के नीचे ये छोटे फिल्टर लगे हो, तो बहुत से लोग कमेंट सेक्शन में पूछते हैं कि इनका काम क्या होता है। दोस्तों, इनका फर्स्ट काम होता है कि जो बैक्टीरिया वगैरह होते हैं उनको ये रिमूव करते हैं, साथ में जो पानी वगैरह है इसमें ज़्यादा स्मेल वगैरह पैदा ना हो, इसीलिए मोस्टली इनका इस्तेमाल किया जाता है। बाकी जो इनके मेन फिल्टर हैं उनका वर्क रहता है कि जब एयर कंडीशनर कूलिंग करता है, जो इनका ब्लोअर चलता है तो बाहर की एयर को ये खींचता है, उस दौरान जितनी भी धूल मिट्टी या डस्ट है वो हमारी कूलिंग कॉइल में नहीं जाके फिल्टरों के अंदर ही रुक जाए। इसीलिए आप इन जो फिल्टरों को मंथली साफ भी किया करो, यानी महीने में कम से कम एक बार फिल्टर निकाल के आपको इनको झाड़ देना होता है, ताकि क्या है कि आपका एयर कंडीशन ज़्यादा कूलिंग करे और उसकी एयर है वो अच्छे से बरकरार रहे। तो इसीलिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। आई होप आपको ये जानकारी दोनों ही बहुत अच्छी लगी होंगी। अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि मैं आपको छोटी छोटी जानकारियाँ प्रोवाइड करवाता रहता हूँ। थैंक यू।